सो हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल UP24 व्लॉगर। तो भाई आज हमारे सामने खड़ी है बेनेली 302R। तो भाई हम इसके बारे में थोड़ा आपको नॉलेज देंगे, मतलब डिटेल में समझाएंगे एंड इसकी थोड़ी राइड वाइड करके देखेंगे, थोड़ा इनिशियल टेस्ट करेंगे एंड थोड़ा टॉप एंड। तो टॉप एंड के लिए इतना खासा रोड है नहीं हमारे यहाँ पे, बट फिर भी पूरा ट्राई करेंगे। सामने देख सकते हैं हाईवे है। तो ये जो बाइक है ये बेनेली 302R है, जिसमें भाई पावर आती है अपनी 38 bhp एंड टॉर्क मुझे शायद इतना कुछ पता नहीं है। तो बाइक देखने में काफ़ी प्यारी लगती है और 300 सीसी में है और डबल सिलेंडर है भाई। इससे ज़्यादा अच्छा साउंड कोई बाइक नहीं निकालती है डबल सिलेंडर में और 300 सीसी में होके। वैसे एक बाइक आ गई है ZX25R, वो 4 सिलेंडर है लेकिन इससे ज़्यादा महंगी है। तो अभी चलो फिर हम लोग इसको राइड करते हैं और इसका मीटर वगैरह दिखा देते हैं आपको कैसा है। मीटर भाई थोड़ा नॉर्मल ही लगता है। ना उठा के नहीं यार, अरे समझो दूसरी बाइक है मेरी, ये वीडियो बनाने आया हूँ इस पर। अरे इससे नहीं उठा पाऊँ समझ भाई, ये नहीं उठेगी हमसे, इसका वेट ना ज़्यादा है बहुत। तो चलो भाइयों का कुछ कहना था कि भाई व्हीली मार के दिखाओ, बट मार नहीं सकते अभी हम। तो थोड़ा भगा कर देखते हैं बाइक को, बाकी साउंड आप लोग चेक कर सकते हैं। मुझे ऐसा लग रहा है कहीं मेरा फ़ोन ना निकल जाए इसमें से। टॉप एंड में बुकिंग है। हो क्या बाइक बनाई है यार बेनेली, बहुत प्यारा साउंड वगैरह इसका सभी कुछ प्यारा है भाई एंड हैंडलिंग वगैरह बहुत प्यारी है। इसे एक टूरिंग स्पोर्ट की तरह आप लोग यूज़ कर सकते हैं अगर आपको टूर वगैरह का शौक है। तो बिल्कुल भी आपको दर्द वगैरह नहीं होगा कहीं से कहीं तक और आप लंबे लंबे टूर कर सकते हैं इस बाइक से। बाकी इसका साउंड बहुत प्यारा है, देख सकते हैं। थ्रॉटल देते ही भाई एकदम चीखती है और विदाउट एग्जॉस्ट है ये, मतलब इसमें एग्जॉस्ट वगैरह कोई नहीं लगा हुआ है। अगर इसमें एक्टिव प्रोजेक्ट वगैरह हम लगा दें तो काफ़ी लाउड हो सकती है ये बाइक। तो अभी कोई ऐसा रोड आएगा ना जब थोड़ा स्ट्रेट रोड होगा, खाली रोड, तो हम थोड़ा इसको भगा के देखते हैं। 150 तो ये है, मतलब 150 तो यूं ही टच कर लेती है। बाकी बाइक बहुत प्यारी है, हैंडलिंग आप देख सकते हैं। आपको थोड़ा साउंड का शौक है भाई तो फिर आप बेनेली पे जाएं। जितनी प्राइस रेंज में भाई आपकी 390 आती है उतने में ही बेनेली आती है। और अभी आपको रुक कर इसका ना थोड़ा साउंड भी सुनाऊंगा मैं, वैसे आप साउंड एंजॉय करें। ब्रेकिंग वगैरह बहुत प्यारी है क्योंकि आगे इसमें डबल डिस्क हैं, तो भाई ब्रेकिंग तो ऑब्वियसली प्यारी होनी ही है। ये देख सकते हैं डाउन शिफ्ट इसका कितना प्यारा आता है। तो हम इसी वाले से टर्न लेते हैं अभी। चलो फिर अब थोड़ी ना यहाँ भगाते हैं, चलो। चच्चा का रिएक्शन देख सकते हैं आप। भाई क्या बाइक है यार, इससे प्यारी बाइक मुझे 300 सीसी रोड मिलेगा। थोड़ी सी और भगा के देखते हैं बाइक। बेनेली चला के एकदम। चलो फिर वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, नए ब्लॉग के साथ। ऐसे ही आपके लिए वीडियो अच्छी लाता रहूँगा, बस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।